English. Open your textbook. Open page number 38. Activity 3. Answer the following questions. In activity 2, we studied about the story of the lion, sheep, wolf and fox. So, today we have to write the question answer of that story. Does it stink story जो हमने पढ़ी थी उसमें से हमें इस questions के answers लिखने हैं. So, let's start. One number. What did the lion say to the sheep? Lion ने sheep से क्या कहा? So the answer is, the lion said to the sheep that he wished to eat her for dinner. Lion ने sheep से कहा कि वो उसे dinner में खाना चाहता है. So write this answer. The lion said to the sheep that he wished to eat her for dinner. Question number 2. What was the answer of the sheep? Sheep ne kya jawab diya? So the answer is, the sheep replied the lion to clean his mouth because it stank. Sheep ne reply diya ki शेर को अपना मुंह क्लीन करना चाहिए, साफ करना चाहिए, क्योंकि उसमें से बदबू आ रही है. क्वेश्चन नंबर 3. हाउ डिड द लायन फील व्हेन ही लिसनड टू द रिस्पांस ऑफ द शीप? जब लायन ने शीप के आंसर को सुना तो उसने क्या फील किया, उसको क्या फील हुआ? सो द आंसर इज, the lion was offended when he heard the sheep's answer. जब lion ने sheep का answer सुना तो उसे अपनी थोड़ी insult लगी, वो थोड़ा upset हो गया. Question number 4. What did the lion do afterwards? उसके बाद lion ने क्या किया? So the answer is, the lion asked a wolf and a fox whether his mouth stank. Lion ने wolf और fox से पूछा कि क्या उसके मुंह में से बदबू आ रही है. 5 number. What kind of animals do you think the sheep, wolf and fox were? Sheep, wolf और fox कैसे animals थे? These we have to fill up in the given blanks. Flattery, sly or intelligent, these three words are written in the brackets. One number, sheep is an intelligent animal. Write here intelligent. I-N-T-E-L-L-I-G-E-N-T. Intelligent. Yani ki hoshiyar. शीप एक इंटेलिजेंट एनिमल था. क्यों? क्योंकि उसे पता चल गया कि शेर उसे खाने वाला है, तो उसने कह दिया कि तुम्हारे मुंह में से बदबू आ रही है तो उसे क्लीन करके आओ, फिर मुझे खाना. 2 नंबर, वुल्फ इज अ फ्लैटरर एनिमल. वुल्फ एक फ्लैटरर एनिमल है, यानी कि वो एक झूठी प्रशंसा करने वाला एनिमल है. 3 नंबर, fox is a sly animal. और fox वो एक बहुत ही चतुर एनिमल है, वो बहुत ही क्लेवर है. sly means क्लेवर एनिमल है. Now activity 4. State whether the following statements are true or false. Write T or F in the box. ये जो सेंटेंस है वो ट्रू है या फॉल्स है, ये हमें इस बॉक्स में लिखना है. 1 नंबर, द लायन वाज अ वेरी पुअर एनिमल. सो इज इट ट्रू और फॉल्स? फॉल्स, लायन वाज नॉट अ पुअर एनिमल. सो दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स.
Right here, F. Two number, the sheep was eating meat nearby. This is also false because the sheep was eating grass nearby, not meat. Three number, the lion's mouth was clean. Lion ka muh clean tha, so it is true. Right here, T. Four number, the wolf was fluttering. Wolf yani ki bhediya jhuthi prashansa kar raha tha. Yes, it is true. Right here, T. Five number, the fox was very honest. Lomdi bahut hi honest thi. No, wo chalak lomdi hai, wo kabhi bhi honest nahi ho sakti. To ye lomdi bhi honest nahi thi. So right here, F for false. Here we complete our true false. Please give some suggestions to your poor friend lion. Poor means bechara lion. हमने ऊपर very poor animal में false लिखा, but वो बहुत ही बेचारा नहीं था, लेकिन उसकी बुद्धि भ्रष्ट हो चुकी थी, इसलिए यहाँ पर poor friend लिखा हुआ है. तो हमें यहाँ पर उसे कुछ suggestions देने हैं. A. Give the lion suggestions and tips on how to keep his mouth clean. Make a list of other health related suggestions to keep your body clean and healthy. पहले हमें क्या करना है? हमें lion को mouth clean कैसे रखा जाता है उसके suggestions और tips देनी है और एक list बनाना है कि बॉडी को भी क्लीन और हेल्दी कैसे रखा जाता है. सो वन नंबर, ब्रश योर टीथ एवरी डे. ब्रश योर टीथ आफ्टर लंच एंड डिनर. देन वॉश योर माउथ विथ क्लीन वाटर. थ्री नंबर, Do not eat many sweets and chocolates. उससे दांत खराब हो जाते हैं, तो बहुत सारी स्वीट्स और चॉकलेट्स नहीं खानी चाहिए. हमें एवरी डे टू टाइम्स ब्रश करना चाहिए. हमें माउथ भी क्लीन वाटर से क्लीन करना चाहिए, धोना चाहिए. देन फोर नंबर, टेक बाथ एवरी डे. हमें हर रोज बाथिंग करना चाहिए, नहाना चाहिए. फाइव नंबर, वॉश हेयर रेगुलरली. रेगुलरली हेयर वॉश करने चाहिए. सिक्स नंबर, कट नेल्स रेगुलरली. रेगुलर हमें नेल्स कट करने चाहिए. सेवन नंबर, वॉश हैंड्स एंड फीट व्हेन यू कम होम आफ्टर प्लेइंग. हम खेलने के बाद अगर घर पर आए तो उसके बाद हमें अपने हैंड्स और फीट वॉश करने चाहिए. एट नंबर, ड्रिंक मिल्क. दूध पीना चाहिए. नाइन नंबर, ईट फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स. हमें फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाने चाहिए. टेन नंबर, एक्सरसाइज रेगुलरली. हमें रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए अपनी बॉडी को फिट रखने के लिए. इलेवन नंबर, प्ले गेम्स इन द ओपन. हमें बाहर जाकर खुले में गेम्स खेलनी चाहिए, आउटडोर गेम्स खेलनी चाहिए. सिर्फ बैठे बैठे इंडोर गेम्स नहीं खेलनी चाहिए, या फिर कंप्यूटर और फ़ोन लेकर उसमें गेम्स नहीं खेलनी चाहिए. ट्वेल्व नंबर, रीड गुड बुक्स. अच्छी अच्छी बुक्स रीड करनी चाहिए जिससे कि हम अच्छा अच्छा सीख सके. पी, डिस्कस व्हाई इट इज इम्पॉर्टेंट टू मेंटेन वंस हेल्थ. मेक अ लिस्ट ऑफ थिंग्स यू वुड डू टू रिमेन हेल्दी. हमें ये भी डिस्कस करना है कि हमें अपनी हेल्थ मेंटेन क्यों रखनी चाहिए, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, और हेल्दी रहने के लिए क्या ज़रूरी चीज़ें हैं, उसका एक लिस्ट बनाना है. इट इज़ इम्पोर्टेंट टू मेंटेन गुड हेल्थ सो दैट वी कैन वर्क एंड स्टडी वेल. वन नंबर, आई विल ब्रश माई टीथ एवरी डे. मैं हर रोज़ अपने टीथ ब्रशिंग करूँगा.
टू नंबर आई विल टेक बाथ एवरी डे, मैं एवरी डे बाथिंग भी करूँगा। थ्री नंबर आई विल वॉश माई हेयर रेगुलरली, मैं रेगुलरली अपने हेयर वॉश करूँगा। फोर नंबर आई विल कट माई नेल्स एंड कीप देम क्लीन, मैं अपने नेल्स को कट करूँगा और उसे क्लीन भी रखूँगा। फाइव नंबर आई विल वेयर क्लीन क्लोथ्स, मैं साफ कपड़े भी पहनूंगा। सिक्स नंबर आई विल ड्रिंक लॉट्स ऑफ मिल्क, मैं बहुत सारा दूध पीऊंगा क्योंकि उससे मुझे ताकत मिलती है। सेवन नंबर आई विल ईट फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, मैं फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाऊंगा। एट नंबर आई विल प्ले मैनी गेम्स, मैं बहुत सारी गेम्स प्लेइंग करूंगा। नाइन नंबर आई विल डू एक्सरसाइज रेगुलरली, मैं एक्सरसाइज रेगुलर करूंगा। टेन नंबर आई विल रीड गुड बुक्स टू कीप माई माइंड हेल्दी, अपने माइंड को हेल्दी रखने के लिए मैं गुड बुक्स को रीड करूंगा। इलेवन नंबर आई विल गो टू बेड अर्ली एंड ऑल्सो गेट अप अर्ली, मैं जल्दी से सो भी जाऊंगा और सुबह जल्दी उठ भी जाऊंगा। 12 नंबर आई विल कीप माई हाउस एंड सराउंडिंग्स क्लीन, मैं अपना घर और घर की आसपास की जगह को क्लीन रखूंगा। सो चिल्ड्रन यू हैव टू रिमेन हेल्दी, आपको हेल्दी रहना है एंड दैट्स व्हाई यू हैव टू फॉलो द टिप्स विच कैन मेंटेन योर बॉडी हेल्दी। ओके सो हियर वी कंप्लीट अवर टुडे सेशन। Have a nice day. Goodbye.